नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हूवर मिनी या वॉशर का वजन कितना है। तो इस उपकरण का वजन पूरी पैकेजिंग के साथ लगभग 47 किलोग्राम है। तो ये छोटे उपकरण के लिए काफी भारी है। बस इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। हमें एक लाइक दें, सिफारिश करें। धन्यवाद। अलविदा।